MBIT कंप्यूटर्स पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, MBIT कंप्यूटर्स के ऑनलाइन सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात कर रहे हैं टाइपिंग स्पीड को कैसे अच्छा किया जाए। बहुत सारे जो हमारे फ्रेंड्स हैं, बहुत सारे लोगों का एक ही प्रॉब्लम है, उनका जो टाइपिंग स्पीड है, उनको कंप्यूटर की नॉलेज तो अच्छी है बट उनका टाइपिंग स्पीड बहुत ही बेकार है और बिकॉज ऑफ दैट वो बहुत ही प्रॉब्लम्स फील करते हैं जब किसी इंटरव्यू में जाते हैं। तो दोस्तों, आज ये समस्या मैं आपका समाधान करने वाला हूँ। गूगल में चलते हैं दोस्तों। गूगल में आपको टाइपिंग क्या करने का है दोस्तों, आप यहाँ सर्च मारो। देख लो, मैंने पहले से ही सर्च करके रखा है। यहाँ है टाइपशाला ऑनलाइन इंग्लिश में मैंने क्लिक किया, ये मिल गया। पहला जो लिंक है हमारे पास दोस्तों, ऑनलाइन टाइपशाला, इसको आप ओपन कर लो। ये एक एक्चुअली नेपाली सॉफ्टवेयर है और बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है। इसी सॉफ्टवेयर से स्टार्टिंग में मैं कैसे टाइपिंग करना है ये चीज़ सीखा था और बिकॉज ऑफ दिस सॉफ्टवेयर ओनली जो मेरा टाइपिंग स्पीड है मोर देन 55 या 60 पर वर्ड्स है विद 99% एक्यूरेसी या 100% एक्यूरेसी कह सकते हो दोस्तों। तो हम चलते हैं क्लिक हियर टू स्टार्ट टाइपिंग में। अभी हम नेपाली में नहीं करते हैं, हम इंग्लिश में कर लेते हैं दोस्तों। पहले आपको इंग्लिश सीखने की ज़रूरत है। देख लो दोस्तों, आपको करना क्या है। जब आप अपने कीबोर्ड को देखोगे तो कीबोर्ड में आपको 3 रोज मिलेगा अल्फ़ाबेट्स का। एक रोज स्टार्ट होगा Q से लेके P तक, जो बीच वाला रोज है वो A से लेके L तक, और जो तीसरा रोज है Z से लेके क्वेश्चन मार्क्स तक का आपका 3 रोज मिलते हैं आपके कीबोर्ड में। और आपको अपने फिंगर्स को कहाँ रखना है, जो लेफ़्ट वाली आपका जो लेफ़्ट हाथ का 4 फिंगर्स है वो आपको रखना है ASDF पे, और राइट हैंड का जो आपका 4 फिंगर्स है उसको रखना है सेमीकॉलन LKJ। और फिर यहाँ से आपको अपना टाइपिंग स्पीड कैसे मेंटेन करना है, कैसे उसको बढ़ाना है, ये चीज़ें आपको सीखना ज़रूरी है। किस कीज पे आपका कौन सा फिंगर होना चाहिए, किस फिंगर से आपको किस कीज को प्रेस करने का, ये चीज़ आप यहाँ धीरे धीरे सीखोगे दोस्तों। तो मैं एक लेसन यहाँ स्टार्ट करता हूँ। अब ये कह रहा है कि AA 2 बार प्रेस करने के लिए स्पेस बार कह रहा है। राइट हैंड के थंब से मैं इसको प्रेस कर लेता हूँ, स्पेस बार, फिर SS स्पेस बार, DD स्पेस बार, FF GG AA SS DD FF GG AA SS DD। अब कह रहा है बैक स्पेस दोस्तों, बैक स्पेस हम यहाँ से कर लिया, फिर AA SS DD FF GG AA SS DD FF। अब मैं चलता हूँ आपको एक दूसरे सॉफ्टवेयर पे लेके दोस्तों। आप गूगल में जाओ, यहाँ आपको एक दूसरा सॉफ्टवेयर मिलेगा, मैंने पहले से सर्च करके रखा है, ऑनलाइन टाइपिंग ट्यूटर इंग्लिश विद फिंगर पोजिशनिंग। तो अगर आप टच टाइपिंग में जाओगे वहाँ भी मिल जाएगा, इंग्लिश टाइपिंग में मिल जाएगा, लेकिन मैं टाइपिंग मी को चूज करता हूँ। ये मेरे हिसाब से एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर है। यहाँ प्रोफेशनल और एमेचर करके 2 बटन्स हैं, जो आप चाहो उसको आप चूज कर सकते हो दोस्तों। यहाँ प्रोफेशनल में मैं लेसन 1 में चलता हूँ, यहाँ स्टार्ट एक्सरसाइज करता हूँ। यहाँ पहले आप देख लो, चेक कर लो, ये बता रहा है कि लेसन 1 आपका लेफ़्ट हैंड का प्रैक्टिस करवाएगा और उसमें जो आपका पिंकी फिंगर होगा वो A पे होगा, रिंग फिंगर S पे होगा, मिडल फिंगर D पे होगा और इंडेक्स फिंगर जो आपका होगा वो F पे होगा। और स्पेस बार हम किससे प्रेस करेंगे दोस्तों, वो हम प्रेस करेंगे थंब से। स्टार्ट एक्सरसाइज मैंने क्लिक किया। अब यहाँ yes F yes स्पेस AFF SA yes AD TA DD FF AAFF yes ADS F DF DSF yes AS DS। ऐसे करके आपको इस प्रैक्टिस को कंटिन्यू करना है और आराम से धीरे धीरे करना है, बिना मिस्टेक्स किए हुए, और कई बार ये प्रैक्टिस आपको कंटिन्यू करना है, तभी जाके आपका जो टाइपिंग स्पीड है वो बढ़ पाएगा और सारे कीज आपके किस फिंगर्स में आने चाहिए ये सारा चीज़ आपको मेमोराइज हो जाएगा, बाय हार्ट हो जाएगा, और ग्रेजुअली एंड ग्रेजुअली आप इन सारी चीज़ों में आप एकदम एक्सपर्ट हो जाओगे। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में दोस्तों, जहाँ हम बात करेंगे कैसे नेपाली में या हिंदी में, या फिर इसी सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे, 2-4 और प्रैक्टिस करके दिखाएंगे किसी दूसरे सॉफ्टवेयर पे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।
and thanks for watching.